हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कीटू गुटू और राधे तीनों खेल रहे हैं और आज इनको हम बहुत सारे टॉयज़ देने वाले हैं और ये अलग अलग तरह से एंजॉय करेंगे। और आप देखना, जो गुट्टू है उसने जो भी टॉयज़ हम कीटू और राधे को देंगे वो उनसे छीन लेगा बार बार और अपनी पसंद के टॉयज़ को ही अपने पास रखेगा। जो बैकग्राउंड में म्यूज़िक आ रहा था वो राधे का था, क्योंकि वॉइस हमने बाद में ऐड किया है इसमें। वीडियो को एंड तक देखें और इन्जॉय करें आप अच्छे से।